अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। ये जो गाड़ी आप लोग देख रहे हैं 2022 का 8वां महीना है। सुजुकी GS 150 ओरिजिनल कंडीशन में है। आफ्टर मार्केट सामान भी लगा हुआ है। इसकी डिमांड 4,10,000 रुपये, फाइनल 4 लाख रुपए की मिल जाएगी। गाड़ी नट टू नट जेन्युइन भी है और आफ्टर मार्केट सामान भी लगा हुआ है। 7,000 ओरिजिनल चली हुई है। रब्ता नंबर 034929328683, सदर अकबर रोड, कराची।